यह आरिफ और सारस की अमर प्रेम कहानी का एक दृश्य है। यह सारस आरिफ भाई को अपने खेतों में घायल अवस्था में मिला था। इसके टांग में जख्म था और इनकी देखभाल करने से ये धीरे धीरे ठीक हो गया। करीब 2 महीने के बाद ये एकदम स्वस्थ हो गया और तब से यह इनके पास से वापस नहीं जाता। कई बार तो ये वापस चला जाता है फिर, लेकिन शाम को लौट के आ जाता है और इन्हीं के साथ रहता है, इनके साथ खाता है। घर वाले भी इन्हें बहुत प्यार करते हैं।